हेलो दोस्तों, कैसे आप सब? बढ़िया। इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं अबाउट द हार्ट साउंड। हार्ट साउंड आपके लिए यूनिवर्सिटी एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है, शॉर्ट नोट के रूप में आ सकता है और आगे भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। चलो पढ़ते हैं हार्ट साउंड के बारे में। हार्ट साउंड आप लोग जैसे जानते हैं, दो तो बिल्कुल क्लासिकल जानते होंगे, लब डब, और दूसरा थर्ड हार्ट साउंड, फोर्थ हार्ट साउंड, और साथ में कुछ मुरमुर भी होते हैं जो मुरमुर के बारे में बताएंगे यहाँ पर, और बल्बर लेसन के बारे में बताएंगे। यानी कि एबनॉर्मल कंडीशन में जो हार्ट साउंड होते हैं और नॉर्मल कंडीशन में जो हार्ट साउंड होते हैं उनके बारे में इस वीडियो में डिटेल में बताने वाला हूँ। तो पहला हट साउंड तो जानती हैं, लब। दूसरा डब। तो लब डब लब डब तो सुनाई ही पड़ता है स्टेथोस्कोप से जनरली, लेकिन कुछ और हट साउंड होते हैं उनके बारे में यहाँ पर डिस्कस करेंगे। पहले तो सुनते हैं कि हर्ट साउंड किससे सुनाया जाता है। तो हर्ड बाई, हर्ट साउंड किससे हर्ट होता है, जनरली लिखना है यहाँ पे। तो हर्ड जनरली बाई, हर्ड जनरली बाई स्टेथोस्कोप, क्योंकि जो थर्ड एंड फोर्थ साउंड होते हैं वो कभी कभी मतलब सुनाई नहीं पड़ता है स्टेथोस्कोप द्वारा, क्योंकि बहुत ही लो फ्रिक्वेंसी के होते हैं। लेकिन हार्ड किससे करोगे, स्टेथोस्कोप द्वारा। हार्ड जनरली बाय स्टेथोस्कोप। एंड रिकॉर्डेड किसके होता है, रिकॉर्डेड ग्राफिकली ग्राफिकली बाई फोनोकार्डियोग्राम। फोनोकार्डियोग्राम, जैसे वहाँ ईसीजी था इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी ऑफ द हार्ट रिकॉर्ड करने के लिए, वैसे ही साउंड का फ्रिक्वेंसी रिकॉर्ड करने के लिए फोनोकार्डियोग्राम होता है। फोनोकार्डियोग्राम ये डिटेक्ट कर सकता है लो फ्रीक्वेंसी, डिटेक्ट लो फ्रीक्वेंसी। बहुत ज़्यादा गर्मी है जिसके कारण पूरा पसीना पसीना हो गया हूँ। अब पहले हर्ट साउंड और सेकेंड हर्ट साउंड के बारे में बात कर रहे हैं। फर्स्ट हर्ट साउंड क्या होता है, लब, और सेकेंड हर्ट साउंड क्या होता है, डब। लब जो होता है आप लोगों को पता होगा, क्योंकि क्या होता है, क्लोजर ऑफ एबी वाल्व, क्लोजर ऑफ एबी वाल्व। और ये कब होगा, क्लोजर ऑफ सेमी लूनर वाल्व। सेमी लूनर वाल्व कहां पर होंगे, एओर्टिक एंड पल्मोनरी, पल्मोनरी वाल्व। ये तो हो गया व्हेन। तो होने पता चल गया कि कहा ये कब होगा, जब क्लोज होगा सेमिलर वाल्व और जो ये क्लोजर होगा एबी वाल्व, तो लब साउंड सुनाई पड़ता है। ये लब और डब के बारे में बात हो गया। ड्यूरेशन के बारे में बात करते हैं। ड्यूरेशन ऑफ द लब एंड डब साउंड। जो लब साउंड होता है ये 0.14 सेकेंड के लिए सुनाई पड़ता है, जबकि ये 0.11 सेकेंड के लिए सुनाई पड़ता है। फ्रीक्वेंसी की बात करें, तो इसका फ्रीक्वेंसी लोअर होता है लब का, और डब का फ्रीक्वेंसी हाइयर होता है। तो ये फ्रीक्वेंसी के बारे में बात हो गया। अब जो क्लोजर ऑफ द सेमिलर वाल्व है, एओर्टिक वाल्व है, जो सेमिलर वाल्व और एओर्टिक वाल्व या पल्मोनरी वाल्व होते हैं ज़्यादा टाइट होते हैं, ज़्यादा टॉट होते हैं, जिसके कारण इसका वाइब्रेशन कम समय के लिए होता है। वाइब्रेट तो हुआ लेकिन वाइब्रेशन जल्दी बंद हो गया, क्योंकि टाइट है। और किससे ज़्यादा टाइट है, एबी वाल्व से, इसीलिए ड्यूरेशन इसका कम आ रहा है। तो यहाँ पर लिख लेना, मोर टाइट, मोर टॉट देन एबी वाल्व, सो वाइब्रेट फॉर लेस टाइम देन एबी वाल्व। इसीलिए ये कम समय के लिए सुनाई पड़ेगा। तो ये फर्स्ट हर्ट साउंड और सेकेंड हर्ट साउंड के बारे में बात हो गया। अब चलते हैं हम थर्ड हर्ट साउंड और फोर्थ हर्ट साउंड के बारे में। देखो, थर्ड हर्ट साउंड डिजीज कंडीशन में भी सुनाई पड़ सकता है, फोर्थ हर्ट साउंड भी डिजीज कंडीशन में सुनाई पड़ता है, और नॉर्मली भी सुनाई पड़ सकता है। नॉर्मली हम कानों द्वारा थर्ड हर्ट साउंड को सुन नहीं पाते हैं, तो भैया थर्ड को नहीं सुन पाते तो फोर्थ को कैसे सुन पाओगे, उसको तो स्टेथोस्कोप से भी जल्दी सुन नहीं पाते हैं। तो जनरली स्टेथोस्कोप से फोर्थ हर्ट साउंड सुनाई नहीं पड़ता है। तो यहाँ लिखते हैं थर्ड हार्ट साउंड के बारे में। थर्ड हार्ट साउंड, जो थर्ड हार्ट साउंड होता है, ये होता है अकर्स एट द बिगिनिंग ऑफ मिडल थर्ड ऑफ डायस्टोल, मिडल थर्ड ऑफ डायस्टोल ऑफ वेंट्रिकल। ठीक है,
तो वेंट्रिकल का जब मिडल थर्ड डायस्टोल होगा, यानी कि शुरू, इसका कई फेज होते हैं, स्लो फिलिंग, फास्ट फिलिंग, मतलब और रैपिड फिलिंग और आइसोबैलोमेट्रिक रिलैक्सेशन। तो जब थोड़ा सा ब्लड वेंट्रिकल में भर जाएगा, उसके बाद में ब्लड बैक एंड फोर्थ मूवमेंट करेगा, जिसके कारण वाइब्रेशन होगा जो थर्ड हार्ट साउंड के रूप में सुनाई पड़ेगा। तो इसमें क्या होता है, ऑसिलेशन ऑफ ब्लड बैक एंड फोर्थ, ऑसिलेशन ऑफ ब्लड बैक एंड फोर्थ between the wall of the ventricle, और ये इनिशिएटेड बाय in rushing of blood in rushing blood from the atria. तो ऑसिलेशन ऑफ ब्लड बैक एंड फोर्थ बिटवीन द वॉल ऑफ द वेंट्रिकल इनिशिएटेड बाय इन रशिंग ब्लड फ्रॉम द एट्रिया से ब्लड का इनरस होगा वेंट्रिकल में, और इसके दौरान ब्लड का बैक एंड फोर्थ मूवमेंट होगा, जिसके कारण ऑसिलेशन होगा, वो हमको सुनाई पड़ेगा थर्ड हार्ट साउंड के रूप में। तो ये थर्ड हार्ट साउंड के बारे में बात हो गया। नॉर्मली जो थर्ड हार्ट साउंड होता है वो एयर द्वारा सुनाई नहीं पड़ेगा, चीज़ पता ही है, एयर द्वारा सुनाई नहीं पड़ता है, कोई चीज़ देखने की जरूरत नहीं है। नॉर्मली कहाँ पर पाया जाएगा, चिल्ड्रन में, एडोलसेंस में, यंग एडल्ट्स में नॉर्मली ये मिलता है। लेकिन अगर ओल्डर एडल्ट है, अगर उसमें ये हार्ट साउंड प्रेजेंट है, तो हमको पता चलेगा ये सिस्टोलिक हार्ट फेल्योर है। अगर किसी ओल्डर पेशेंट में सुनाई पड़ रहा है ये थर्ड हार्ट साउंड, तो इसका मतलब उसमें क्या है, सिस्टोलिक हार्ट फेल्योर है। तो ये बात हो गया थर्ड हार्ट साउंड के बारे में। हम इसको एयर द्वारा सुन नहीं सकते हैं, कानों द्वारा सुन नहीं सकते हैं, रिकॉर्ड हो सकता है फोनोकार्डियोग्राम में, अभी रिकॉर्डिंग भी देखेंगे इसका। तो ये बात हो गया थर्ड हार्ट साउंड के बारे में। अब हम चलते हैं फोर्थ हार्ट साउंड जो होता है ड्यू टू द एट्रियल कंट्रैक्शन। ये होता था, जो थर्ड था किसके द्वारा होता था, वेंट्रिकुलर डायस्टोल के कारण, वो भी मिडल थर्ड ऑफ द वेंट्रिकुलर डायस्टोल में ये सुनाई पड़ता था, ड्यू टू द बैकवर्ड एंड फोर्थ मूवमेंट ऑफ द ब्लड, जिसके कारण हुइजिंग, यानी कि हुइजिंग कह दो या करो इन रशिंग ऑफ ब्लड इनटू द फ्रॉम द एट्रिया, इन रशिंग होता था ब्लड फ्रॉम द एट्रिया। तो ये बात हुआ थर्ड हार्ट साउंड के बारे में। अब हम चलते हैं फोर्थ हार्ट साउंड के बारे में। फोर्थ हार्ट साउंड जनरली रिकॉर्ड नहीं होता, हर्ड नहीं होता स्टेथोस्कोप द्वारा। इसके लिए हमको फोनोकार्डियोग्राम की मदद लेनी पड़ती है, लेकिन कुछ डिजीज कंडीशन में हो सकता है, जैसे कि स्टेनोसिस हो गया, उस कंडीशन में। तो फोर्थ हार्ट साउंड जो होता है ड्यूरिंग द एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन, तो ये कब होता है, एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन के दौरान, जब एट्रियल के क्या होगा, कंट्रैक्शन होगा, ब्लड कहाँ जाएगा, वेंट्रिकल में, और ब्लड वेंट्रिकल में जाएगा तो ब्लड वाल को क्या करेगा, घिसेगा, वाइब्रेट करेगा, जिसके कारण क्या होगा, फोर्थ हार्ट साउंड सुनाई पड़ेगा। इसमें क्या होता है, ये जो जो ये फोर्थ हार्ट साउंड होता है, इसे एट्रियल हार्ट साउंड भी कहते हैं, ध्यान ना, एट्रियल हार्ट साउंड भी कहते हैं। एट्रियल हार्ट साउंड कैन समटाइम recorded in the phonogram, phonocardiogram, but it can almost never heard
विथ स्टेथोस्कोप। स्टेथोस्कोप से जल्दी सुनाई नहीं पड़ता है ये, हमको फोनोकार्डियोग्राम से रिकॉर्ड होता है सम टाइम, वही सम टाइम न कि ऑलवेज। विकास क्यों नहीं होता ऐसा? क्योंकि इसकी फ्रीक्वेंसी क्या है, बहुत ही लो है, फ्रीक्वेंसी इज लोअर, विकास फ्रीक्वेंसी इज लोवेस्ट है। कितना होता है, 20 साइकिल पर सेकेंड होता है फ्रीक्वेंसी, इसलिए फोनोकार्डियोग्राम में भी कभी कभी रिकॉर्ड नहीं होता है। और ये हर स्टेथोस्कोप से घंटा सुनाई पड़ेगा जब फोनोकार्डियोग्राम ही नहीं रिकॉर्ड कर पा रहा है। और ये कब होता है उसके बारे में बात करते हैं। जगह यहाँ पर नहीं है, वीडियो चल रहा है कि नहीं चल रहा है उसको भी देखना पड़ेगा, चल तो रहा है भैया। तो ये बात हो गया। बहुत गर्मी है यार, गर्मी से तो बुरा हाल है, पानी वानी बरसा था तो सही हो गया था। एक तो मिटाना पड़ता है, वो भी यार टाइम लगाता है इसमें। वीडियो बंद करें तब फिर मिटा के फिर लिखें तो हम अकेले क्या क्या करेंगे। चलो ठीक है, छोड़ उसको। फोर्थ साउंड के बारे में बात हुआ था, ठीक है, कि 20 साइकिल पर सेकंड होता है, इसलिए स्टेथोस्कोप से जनरली सुनाई नहीं पड़ता है। और एक कब होता है, देखो एट्रिया का क्या होगा कॉन्ट्रैक्शन, एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करेगी, एट्रिया का करेगी कॉन्ट्रैक्ट, तो ब्लड कहाँ जाएगा, वेंट्रिकल में जाएगा ना, तो एट्रिया करा कॉन्ट्रैक्ट एंड presumably caused by inrush of blood into ventricle। जब भाई एट्रियल कंट्रैक्शन होगा तो ब्लड तेजी से कहाँ जाएगा, वेंट्रिकल में, और तेजी से वेंट्रिकल में जाएगा तो वाल्व को क्या करेगा, कंप्रेस करेगा, वाइब्रेट करेगा। इसका मतलब जब वाल्व वाइब्रेट होगी तो फोर्थ हार्ट साउंड के रूप में सुनाई पड़ेगा ये हार्ट साउंड। तो ये बात हो गया। अब देखना जनरली ये सब सुनाई पड़ेगा जब क्या होगा, लेफ्ट वेंट्रिकल हाइपरट्रॉफी होगा। तो ओल्डर जो हार्ट साउंड होता है, फोर्थ हार्ट साउंड, ये इंडिकेट करता है लेफ्ट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी को, ट्रॉफी इन ओल्डर पेशेंट्स। तो ओल्डर पेशेंट्स में लेफ्ट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी को दर्शाता है अगर फोर्थ साउंड प्रेजेंट होता है तो फोर्थ साउंड प्रेजेंट होना कोई अच्छी बात नहीं है। तो लेफ्ट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी को दर्शाता है अगर फोर्थ साउंड प्रेजेंट है ओल्डर पेशेंट में। तो ये क्लिनिकल चीज़ें हो गई, ये तो बात हुआ हार्ट साउंड के बारे में। अब हम चलते हैं कुछ एबनॉर्मल हार्ट साउंड के बारे में। तो एबनॉर्मल हार्ट साउंड कब होगी, जब कोई डिजीज होगी, जैसे कि वल्वर लेजन हो गया, डायस्टोलिक सिस्टोलिक मर्मर हो गया, मिट्रल वाल्व का रिगर्गिटेशन और स्टेनोसिस। तो हमको पहले समझना होगा कि आखिर स्टेनोसिस क्या है और रिगर्गिटेशन क्या है, फिर हम आगे डिजीज के बारे में बात करेंगे। बहुत गर्मी है भैया। तो हम चलते हैं वल्वर लेसन के बारे में। वल्वर लेसन यानी कि वाल्व का क्या हो गया, लेसन हो गया, वाल्व खराब हो गया, डैमेज हो गया, डिस्ट्रॉय हो गया, टूट टाट गया, तो उस कंडीशन को देखते हैं वल्वर लेसन। वल्वर लेसन में पहले हम देखते हैं रूमेटिक वल्वर लेसन। पहले क्या देखते हैं, रूमेटिक वल्वर लेसन्स के बारे में। रूमेटिक वल्वर लेसन्स ये फीवर सिंड्रोम में होता है, रूमेटिक सिंड्रोम में, जो कि ऑटोइम्यून डिसऑर्डर है। तो इसके भी साथ में उड़ा सकता है, तो देख लेना है। देखो क्या होता है, रूमेटिक फीवर, इसके कारण क्या होगा, जैसे रूमेटिक फीवर है, रूमेटिक है, यहाँ पर यू लिख लेना। तो रूमेटिक फीवर सिंड्रोम, या कह दो ये जो रूमेटिक फीवर है ये क्या है, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर होता है। रूमेटिक फीवर क्या है,
सॉरी वीडियो तो नहीं, ऑटो इम्यून डिजार्डर है। रिमेटिक फीवर क्या है? ऑटो इम्यून डिजार्डर है। और इसमें क्या होता है, हार्ट वाल्व डैमेज हो जाते हैं, हार्ट वाल्व डैमेज हो जाते हैं, हार्ट वाल्व क्या हो जाते हैं? डैमेज्ड रिमेटिक फीवर में। हार्ट वाल्व जब डैमेज या डिस्ट्रॉय हो गए तो ये होता है क्या? रूमेटिक वल्बर लेसन। और ये होता है बाय द स्ट्रेप्टोकोकल टॉक्सिन टॉक्सिन। तो ये इनिशिएट किसके द्वारा होता है? रूमेटिक फीवर इनिशिएटेड बाय स्ट्रेप्टोकोकल टॉक्सिन। स्ट्रेप्टोकोकल, जो स्ट्रेप्टोकोकस की टॉक्सिन होगी वो इनिशिएट करेगी वल्बर लेसन को, और उसके बाद में क्या होगा? सोर थ्रोट होगा, सोर थ्रोट हो जाता है, सोर थ्रोट होगा फॉलोड बाय सोर थ्रोट। तो पहले स्ट्रेप्टोकोकल टॉक्सिन इनिशिएट किया वल्बर लेसन को, सोर थ्रोट होगा, और सोर थ्रोट होगा विथ ग्रुप ए, विथ ग्रुप ए हीमोलाइटिक स्ट्रेप्टोकोकाई, ग्रुप ए हीमोलाइटिक स्ट्रेप्टोकोकाई। जो ग्रुप ए हीमोलाइटिक स्ट्रेप्टोकोकाई होते हैं उनके कारण सोर थ्रोट होगा। चल रहा है यार, डिस्टर्ब करने वाले बहुत ही बड़े हुए हैं। तो इनिशिएटेड बाय स्ट्रेप्टोकोकल टॉक्सिन, सोर थ्रोट विथ ग्रुप ए हीमोलाइटिक स्ट्रेप्टोकोकाई। सोर थ्रोट होगा विथ ग्रुप ए हीमोलाइटिक स्ट्रेप्टोकोकाई। और जो स्ट्रेप्टोकोकाई होगा वो रिलीज करता है सेवरल डिफरेंट प्रोटीन, रिलीज करेगा, रिलीज सेवरल डिफरेंट प्रोटीन, डिफरेंट प्रोटीन रिलीज करता है। और सॉरी, हाँ ठीक है, रिलीज करता है सेवरल डिफरेंट प्रोटीन अगेंस्ट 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 पर्सन्स रेटिकुलो इंडोथीलियल सेल्स, रेटिकुलो इंडोथीलियल सेल्स। अब रेटिकुलो इंडोथीलियल सेल्स क्या होती हैं? फाइब्रोसाइटिक होती हैं। तो इनके अगेंस्ट क्या करता है? प्रोटीन यानी कि एंटीजन जनरेट कर देता है ये स्ट्रेप्टोकोकाई। और क्योंकि जो रेटिकुलर इंडोथेलियल सिस्टम होता है ये क्या प्रोड्यूस करता है? एंटीबॉडीज, एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करता है। और जो रेटिकुलर इंडोथेलियल सेल्स होते हैं ये एंटीबॉडी प्रोड्यूस करते हैं, और ये एंटीबॉडी सालों तक प्रेजेंट रह सकती है, जिसके कारण जो रिएक्शन होता है, ये इसका रिएक्शन होगा एंटीजन और एंटीबॉडी में, ये सालों तक परसिस्टेंट रह सकता है। तो ये रूमेटिक फीवर के बारे में बात हुआ। अब ध्यान देना, रूमेटिक फीवर में क्या होता है, कुछ फीचर देख लेते हैं। इसमें होता है लार्ज हीमोरेजिक, इसमें क्या हो जाता है? लार्ज हीमोरेजिक फाइब्रिनस बल्बस लेशंस grow along the inflamed edges, along the inflamed, जो इन्फ्लामेशन हो गया इज का, इनके साथ में ग्रो करता है। इन्फ्लेम्ड इज ऑफ द वाल्व, जो वाल्व का इज इन्फ्लेम कर दिया गया है उसके साथ में क्या होता है? लार्ज हीमोरेजिक फाइब्रिनस बल्बस ग्रोथ हो जाता है, बल्बस लेसन होता है इसमें, किसका? वाल्व का। तो ये रूमेटिक फीवर के बारे में बात हुआ। अब देखो, जो वल्वर लेसन होता है इसके कारण मिट्रल वाल्व जो होता है वो सबसे ज़्यादा एफेक्ट होता है। उसके बाद में दूसरे नंबर पे आएगा, दूसरे नंबर पर आता है एओर्टिक वाल्व। तो मोस्ट कॉमन लेसन्स कहाँ पर होता है? लेसन्स इन मिट्रल वाल्व। और सेकंड मोस्ट कॉमन कौन होगा? एओर्टिक वाल्व, एओर्टिक
वाल्व। तो ध्यान रखना, मोस्ट कॉमन लेसन किस कहाँ पर होता है, मिट्रल वाल्व में। सेकंड मोस्ट कॉमन कहाँ पर होगा, एओर्टिक वाल्व में। मिट्रल वाल्व में क्यों होगा, कि मिट्रल वाल्व पे ज़्यादा ही ब्लड रिसीव करता है और ज़्यादा ही लोड होता है इस पर, इसीलिए फर्स्ट सबसे ज़्यादा लेसन कहाँ पर हो सकता है, मिट्रल वाल्व में। और सेकंड मोस्ट कॉमन लेसन कहाँ पर होगा, एओर्टिक वाल्व पे। ये तो रिमेटिक फेवर के बारे में बात हो गया। कुछ चीज़ें और बात करते हैं। अब हम स्टेनोसिस और रिगर्गिटेशन को समझाते हैं आपको, उसके बाद में फिर एक डायग्राम बनाएंगे और उसके आधार पर कुछ चीज़ें समझाएंगे, मानी कि फोनोकार्डियोग्राम का रिकॉर्डिंग कैसे होता है डिफरेंट डिजीज में, उसको भी बताएंगे। मिटाने में ही कम से कम 10 मिनट लग जाता है। चलो देखो, एक होता है स्टेनोसिस ऑफ वाल्व और एक होता है रिगर्गिटेशन। दोनों में क्या है, दोनों क्या है, स्टेनोसिस क्या है और रिगर्गिटेशन क्या है। देखो स्टेनोसिस क्या होता है, जब लीफलेट्स, जो वाल्व के लीफलेट्स होते हैं दूसरे में चिपक जाए, एडहेर हो जाए। भाई ये क्या होगा, मान लो क्या है, एओर्टिक वाल्व दिखा रहा हूँ, तो ट्राई कट मतलब कट होते हैं इसमें, ऐसे मान लो वाल्व है। अब ये जो ये वाल्व है ये क्या हो जाए, दूसरे में अडेयर हो जाए। ये लाकर भर रहा हूँ, मतलब अडेयर हो गया, अडेयर हो गया, अडेयर हो गया। तो अडेयर हो जाने के कारण ये क्या हो गया, क्लोज हो गया। तो इसे कहेंगे कि स्टेनोस हो गया वाल्व, स्टेनोसिस हो गई वाल्व की, यानी कि वाल्व अब खुल नहीं रहा है। तो स्टेनोसिस में क्या होता है, एडेशन हो जाता है लीफलेट्स का, एडेशंस ऑफ वाल्व लीफलेट्स, एडेशन हो जाता है वाल्व के लीफलेट्स का, जिसके कारण ब्लड कैन नॉट फ्लो, ब्लड कैंट फ्लो, ब्लड इससे फ्लो नहीं हो सकता है। तो ये क्या हो गया, स्टेनोसिस हो गया वाल्व का। रीगर्गिटेशन क्या हो गया, रीगर्गिटेशन क्या होता है कि जो इजेस होते हैं लीफलेट्स के जो वाल्व के इजेस होते हैं वो क्या हो गए, डैमेज हो गए, डिस्ट्रॉय हो गए। तो इसमें क्या हो जाता है, वाल्व का जो इज होता है, वाल्व, अब रीगर्गिटेशन का बात कर रहा हूँ, वाल्व इज जो होता है वो डिस्ट्रॉय हो जाता है, उसमें क्या होता है, लेसन हो जाता है। ये क्या हो जाता है, डिस्ट्रॉयड और डैमेज हो जाते हैं, जिसके कारण बैकवर्ड फ्लो होता है, बैकवर्ड फ्लो होता है रीगर्गिटेशन में ब्लड का। मतलब ये मान लो ये 3 कस्प थे, ठीक है, 3 कस्प से अब इनका क्या हो गया, ये जो वाल्व इज है वो क्या हो गया, डैमेज हो गया। वाल्व का जो इज था वो क्या हो गया, डैमेज हो गया, जिसके कारण क्या होगा, बैकवर्ड फ्लो होगा ब्लड का, वाल्व सही से क्लोज नहीं होगा, वाल्व क्लोज नहीं होगा, जिसके कारण क्या होगा, रीगर्गिटेशन होगा ब्लड का। तो ये स्टेनोसिस और रीगर्गिटेशन के बारे में बात हुआ। ध्यान देना, स्टेनोसिस के बिना रीगर्गिटेशन नहीं हो सकता है और रीगर्गिटेशन के बिना स्टेनोसिस नहीं हो सकता है, यानी कि कुछ ना कुछ थोड़ा थोड़ा होंगे तभी दोनों होते हैं। तो रीगर्गिटेशन होगा तो थोड़ा सा स्टेनोसिस भी होगा, स्टेनोसिस होगा तो थोड़ा सा रीगर्गिटेशन भी होगा। ये दोनों कंडीशन में यानी कि एक दूसरे के साथ में ही लाई करते हैं, ये ध्यान रखना। अब देखते हैं एजिंग एंड एओर्टिक वाल्व स्टेनोसिस। एजिंग के साथ में एओर्टिक वाल्व कैसे स्टेनोस करता है उसके बारे में बात करते हैं 25-23 मिनट में। तो एजिंग के साथ में क्या इफेक्ट पड़ता है वाल्व पे, उसके बाद हम देख लेते हैं। कैल्सिफिकेशन का हो जाता है वाल्व का, वाल्व क्लोज कर जाता है एज के साथ में, उसके बारे में बात करते हैं। एजिंग एंड एओर्टिक, देखो सीधे शुरू करते हैं। देखो कुछ बताते हैं, अगर एजिंग बढ़े, एज बढ़ा, एजिंग जब होता है, इंक्रीज एजिंग, ज़्यादा बुढ़े होते जाएंगे, जब एजिंग होगा तो जो एओर्टिक वाल्व होते हैं, एओर्टिक वाल्व होंगे, भैया अपना फंक्शन कर ही रहे हैं, अब वो भी तो बुढ़े हो रहे हैं। तो एओर्टिक वाल्व में क्या हो जाता है, एओर्टिक वाल्व हो जाते हैं थिकेंड हो जाते हैं, थिकेंड हो जाता है, पहला नंबर थिकेंड, ठीक हो जाएंगे, एओर्टिक वाल्व ठीक हो जाएगा, कैल्सीफाइड हो जाएगा, कैल्सीफाइड हो जाएगा, थिकेंड हो जाएगा, कैल्सीफाइड हो जाएगा और स्टिफर हो जाएगा, स्टिफर हो जाएगा, जिसके कारण ये पार्सली
ऑब्स्ट्रक्ट हो जाएगा इनमें फ्लो। सो क्या हो जाएगा, पार्शली ऑब्स्ट्रक्ट फ्लो ऑफ ब्लड फ्रॉम वेंट्रिकल एज के साथ में। थिकेंड हो गए, कैल्सिफाइड हो गए, स्टिफर हो गए, तो पार्शली ऑब्स्ट्रक्ट करेंगे फ्लो ऑफ ब्लड फ्रॉम वेंट्रिकल, एजिंग के साथ में ये होता है। और ध्यान रखना, इसी कारण क्या होगा, स्टेनोसिस होगा। स्टेनोसिस होगा एओर्टिक वाल्व का, और एओर्टिक वाल्व स्टेनोसिस जो होता है ये मोस्ट कॉमन हार्ट वाल्व डिजीज है। हार्ट वाल्व डिजीज होती है ये सबसे ज़्यादा जो मोस्ट कॉमन वाल्व से रिलेटेड डिजीज है वो है एओर्टिक वाल्व, क्योंकि एओर्टिक वाल्व पे ज़्यादा ही प्रेशर पड़ रहा है भैया, एओर्टा से पूरे बॉडी में ब्लड ले जा रहा है तो उससे प्रेशर ज़्यादा पड़ रहा है, तो एओर्टिक वाल्व का थिकन कैल्सिफाइड स्टिफर हो जाता है, जिसके कारण पार्शली ऑब्स्ट्रक्ट हो जाता है फ्लो ऑफ ब्लड, और ये मोस्ट कॉमन स्टेनोसिस होता है। ठीक है, तो इसके बारे में बात हो गया। अगर नॉर्मली कोई वाल्व फंक्शन कर रहा है और उसमें स्टेनोसिस हो गया तो उसे क्या कहते हैं, देखो कोई नॉर्मल एओर्टिक वाल्व है, नॉर्मल एओर्टिक वाल्व है और इसमें क्या हो गया, स्टेनोसिस हो गया। क्या हो गया, स्टेनोसिस। तो इसे कहते हैं सेनाइल, इसे क्या कहेंगे, सेनाइल कैल्सिफिक एओर्टिक वाल्व कहेंगे, एओर्टिक वाल्व कहते हैं। अगर नॉर्मल एओर्टिक वाल्व है वो स्टेनोसिस हो गया उसमें, तो सेनाइल कैल्सिफिक एओर्टिक वाल्व कह लेते हैं। कार्ड यहाँ पे लिख देना, कार्ड सेनाइल कैल्सिफिक एओर्टिक वाल्व स्टेनोसिस। ठीक है, अब इसमें क्या हुआ, वाल्व कैल्शियम डिपोजिशन हुआ और ऑसिफिकेशन हुआ, जिसके कारण नैरो हो जाएगा वाल्व और ऑब्स्ट्रक्ट हो जाएगा ब्लड फ्लो। तो ये चीज़ पहले ही बताया हूँ, वो चीज़ें वही हैं। और ध्यान देना, अगर ऐसा होगा तो लेफ्ट वेंट्रिकल हाइपोट्रॉफी होगा, लेफ्ट वेंट्रिकल हाइपरट्रॉफी होगा। अब हाइपरट्रॉफी टेट्रालॉजी ऑफ फाइलेट आप पढ़े होंगे एनाटॉमी में। तो क्या होता है कि अब भैया जो एओर्टा का वाल्व था ये क्या हो गया, बहुत ही नैरो हो गया। अब इतने से ब्लड जा रहा है, मान लो ये पूरा था, ये क्यों ब्लैक वाले बना रहा है, इससे ब्लड जा रहा है। अब लेफ्ट वेंट्रिकल के ऊपर लोड काफ़ी पड़ गया, वर्क लोड काफ़ी पड़ रहा है, ज़्यादा प्रेशर से कांस्ट्रिक्ट कर रहा है, तब ब्लड बाहर निकल रहा है, यानी कि पूरे बॉडी में जा रहा है। तो जब ऐसा हो गया तो वेंट्रिकल में क्या हो गया, लोड बढ़ गया। लोड बढ़ जाने से मसल्स क्या हो जाएंगी, हाइपरट्रॉफाइड हो जाएंगी, हाइपरट्रॉफी हो जाएगा ब्लड में, यानी मसल्स में। और जो लेफ्ट वेंट्रिकल होगा उसका हाइपरट्रॉफी हो जाएगा, हाइपरट्रॉफी हो जाएगा। यानी कि हाइपरट्रॉफी में क्या होता है, मसल्स क्या हो जाती हैं, नंबर में बढ़ती हैं कि साइज में, नंबर में बढ़ जाएंगी, सॉरी साइज में बढ़ जाएंगी बहुत ज़्यादा, हाइपरट्रॉफी हो जाएगा। तो हाइपरट्रॉफी हो जाने के कारण, हाइपरट्रॉफी कॉमन है अगर एओर्टिक वाल्व स्टेनोसिस है तो। ठीक है, तो ये चीज़ें हो गई। अब हम चलते हैं, देखो जो ये एओर्टिक वाल्व स्टेनोसिस है, एओर्टिक वाल्व स्टेनोसिस है, ये कॉन्जेनाइटल स्टेनोसिस भी हो सकती है जो कि मोस्ट कॉमन है। तो कॉन्जेनाइटल स्टेनोसिस भी हो सकती है जो कि मोस्ट कॉमन है। तो कॉन्जेनाइटल स्टेनोसिस क्या होता है, अदर काज में कॉन्जेनाइटल स्टेनोसिस जो कि मोस्ट कॉमन है। ये बात हुआ स्टेनोसिस के बारे में। अब हम चलते हैं मुर्र के बारे में, कि मुर्र कब सुनाई पड़ता है, और मुर्र ये लास्ट होगा। उसके बाद में हम दिखाएंगे फोनोकार्डियोग्राम दिखा देंगे, कौन से कब कहाँ पे क्या होगा। जानते हो लोग परेशान करते हैं, इसलिए 3 वीडियो बेकार हुआ है, 3 बार बनाया हूँ वीडियो, अभी 29 मिनट का हो गया है, तो बड़ा टॉपिक इसलिए होगा ही। अब चलते हैं सिस्टोलिक मर्मर और एओर्टिक स्टेनोसिस। सिस्टोलिक मर्मर और एओर्टिक
ऑफ एओर्टिक स्टेनोसिस। देखो एओर्टिक अगर स्टेनोसिस हो रहा है तो मुरमुर सुनाई पड़ता है सिस्टोल के दौरान, तो उसके बारे में बात करते हैं। देखो आर्टेरियल स्टेनोसिस है, आर्टेरियल का एओर्टिक स्टेनोसिस है, एओर्टिक स्टेनोसिस है, एओर्टिक स्टेनोसिस है, मतलब कि जो एओर्टिक वाल्व है वो क्या है, बहुत ही कम खुला हुआ है, ब्लड को ज़्यादा ही प्रेशर से धक्का दे रहा है, लेफ्ट वेंट्रिकल का हाइपरट्रॉफी हो चुका है। तो इस दौरान क्या होगा, जो ब्लड होगा इजेक्टेड होगा लेफ्ट वेंट्रिकल से, ब्लड फ्रॉम लेफ्ट वेंट्रिकल इजेक्टेड विथ मोर प्रेशर, क्योंकि ये जगह ही नहीं है, वो नैरो हो गया है, वाल्व स्टेनोस्ड है, तो बहुत ही ज्यादा प्रेशर से ब्लड निकलेगा, इजेक्ट होगा। और ये प्रेशर 300 mmHg तक पहुंच सकता है, जो प्रेशर होगा वो 300 mmHg तक पहुंच जा सकता है, अप टू लिख लेना, अप टू 300 mmHg प्रेशर पहुंच सकता है लेफ्ट वेंट्रिकल में। और ये प्रेशर, इतने प्रेशर से जब ब्लड को पंप करेगा तो व्हीजिंग ब्लड होगा, जिसके कारण साउंड सुनाई पड़ेगा, मुरमुर साउंड सुनाई पड़ेगा। तो इसमें क्या होगा, ब्लड का, इसके कारण क्या होगा, ब्लड जेटिंग होगा भैया, खूब तेज जोर लगा के धक्का दे रहा है तो ब्लड जेटिंग होगा, और जिसके कारण क्या होगा, वाइब्रेशन होगा, ब्लड जेटिंग होगा और ट्रिमेंडस वाइब्रेशन होगा ब्लड का, वाइब्रेशन होगा, और ये लाउड मुरमुर के इस तरह सुनाई पड़ेगा, लाउड मुरमुर सुनाई पड़ेगा इसके कारण। तो ये बात हुआ सिस्टोलिक मुरमुर और एओर्टिक स्टेनोसिस के बारे में। जब स्टेनोस्ड है एओर्टिक वाल्व, लेफ्ट वेंट्रिकल ज़्यादा तेजी से ब्लड को फ्लो कर रहा है, जिसके कारण थोड़े जगह में निकलना है ब्लड को, इसलिए जेटिंग होती है, जेटिंग ऑफ द ब्लड होता है, और जेटिंग ऑफ द ब्लड होने के कारण वाइब्रेशन फील होते हैं, ट्रिमेंडस वाइब्रेशन होते हैं, जो लाउड मुरमुर के रूप में सुनाई पड़ते हैं। तो ये बात हो गया मुरमुर के बारे में। अभी एक ही मुरमुर नहीं है, 4 प्रकार के मुरमुर हैं, मुरमुर पे 60 नोट आ सकता है, ठीक है, तो हल्के में मत लीजिएगा। अब सिस्टोलिक हो गया था, अब डायस्टोलिक मुरमुर देख लेते हैं। और डायस्टोलिक मुरमुर तो यहाँ स्टेनोसिस नहीं, रीगर्गिटेशन, यानी कि उल्टा लौट रहा है ब्लड, तो एओर्टिक रीगर्गिटेशन और डायस्टोलिक मुरमुर है, डायस्टोलिक मर्मर ऑफ एओर्टिक रिगर्गिटेशन। इसमें क्या होता है, देखो एओर्टिक रिगर्गिटेशन यानी कि इज खराब है वाल्व का, एओर्टिक जो वाल्व है उसका इज खराब है, यानी कि बैकफ्लो होगा ब्लड का, बैकफ्लो होगा तो क्या होगा, मुरमुर सुनाई पड़ेगा। अब प्रेशर ज़्यादा है एओर्टा में, इस कारण ब्लड तेजी से जेट होगा किसमें, लेफ्ट वेंट्रिकल में, और जिसके कारण क्या होगा, हार्ट साउंड सुनाई पड़ेगा, जो मुरमुरिंग होगा साउंड का वो सुनाई पड़ेगा। तो इसमें क्या होता है, इसमें एओर्टिक रिगर्गिटेशन होता है, रिगर्गिटेशन और स्टेनोसिस इसीलिए पहले बता चुका हूँ कि आप समझ जाएं। एओर्टिक रिगर्गिटेशन होता है और एबनॉर्मल साउंड हर्ड होता है, एबनॉर्मल साउंड हर्ड ड्यूरिंग डायस्टोल, ये बात होगी। डायस्टोल के दौरान हर्ट सुनाई पड़ता है जब वेंट्रिकल क्या है, डायस्टोल में है तो ब्लड एक्ट्रिया से आ रहा होगा वेंट्रिकल में, यानी कि वो वाला उसमें गया, लेकिन जब बंद हुआ होगा उसमें तो अच्छे से बंद नहीं हो पाएगा। अब एओर्टा में क्या है, प्रेशर ज़्यादा है क्योंकि ब्लड ऊपर ले जा रहा है, धक्का भी दे दिया गया। अब इज खराब है वाल्व के, तो जो एओर्टा में भरा हुआ है ब्लड उसका बैकवर्ड फ्लो होगा, जिसके कारण साउंड सुनाई पड़ेगा। तो ये डायस्टोलिक मुरमुर ऑफ एओर्टिक रिगर्गिटेशन कहलाएगा। तो इसमें क्या हो गया, ब्लड फ्लोज करेगा बैकवर्ड, काजिंग ब्लोविंग हाई मुरमुर of relatively
ऑफ रिलेटिवली हाई पिच, हाई पिच, रिलेटिवली हाई पिच विथ स्विशिंग, स्विशिंग क्वालिटी। तो ये बात हो गया डायस्टोलिक मुर्मुर के बारे में। अब देखते हैं हम सिस्टोलिक मुर्मुर मिट्रल रिगर्गिटेशन के बारे में। जब मिट्रल रिगर्गिटेशन हुआ और मिट्रल स्टेनोसिस हुआ उस कंडीशन में। बहुत गर्मी है भाई। जमाना बहुत खराब है। अब देखो सिस्टोलिक मुर्मुर, सिस्टोलिक मुर्मुर, मुर्मुर, सिस्टोलिक मुर्मुर ऑफ मिट्रल स्टेनोसिस, स्टेनोसिस इधर लिखता हूँ, और ये लिखता हूँ डायस्टोलिक मुर्मुर मिट्रल रिगर्गिटेशन, रिगर्गिटेशन, यह है डायस्टोलिक मुर्मुर ऑफ मिट्रल स्टेनोसिस। तो इसका मतलब क्या, वो सिस्टोलिक मुर्मुर है, यानी कि सिस्टोल के दौरान हो रहा है। 36 मिनट हो गया। सिस्टोलिक मुर्मुर ऑफ मिट्रल रिगर्गिटेशन। तो सिस्टोलिक मुर्मुर है, मिट्रल वाल्व का क्या है, मिट्रल वाल्व में क्या हो रहा है, रीगर्गिटेशन हो रहा है, बैकवर्ड फ्लो हो रहा है ब्लड का, जिसके कारण क्या हो रहा है, सिस्टोलिक मुर्मुर सुनाई पड़ रहा है, तो मिट्रल वाल्व के कारण। तो इसमें क्या होगा, देखो बैकवर्ड फ्लोज ऑफ, इसमें क्या होता है, बैक फ्लो ऑफ ब्लड, बैक फ्लो ऑफ ब्लड थ्रू द मिट्रल वाल्व, थ्रू मिट्रल वाल्व, मिट्रल वाल्व ड्यूरिंग सिस्टोल, मिट्रल वाल्व into the left atrium, atrium during systole, जिसके कारण साउंड सुनाई पड़ता है मुर्मुरिंग का। और इसमें क्या होता है, हाई फ्रीक्वेंसी ब्लोइंग स्विचिंग होता है, हाई फ्रीक्वेंसी ब्लोइंग स्विचिंग साउंड सुनाई पड़ता है, ठीक है। तो ये इसमें क्या होगा, बैक फ्लो ऑफ ब्लड थ्रू मिट्रल वाल्व इनटू द लेफ्ट एट्रियम ड्यूरिंग सिस्टोल, ड्यूरिंग सिस्टोल। तो ये बात हो गया। डायस्टोलिक मुर्मुर ऑफ मिट्रल स्टेनोसिस क्या होता है, इसमें क्या होता है, ब्लड पास करता है डिफिकल्टी से, क्योंकि स्टेनोसिस हो गया तो मिट्रल वाल्व क्या हो गया, स्टेनोस्ड हो गया, यानी कि बंद हो गया है, तो कम जगह से ब्लड को बाहर फेंका जाएगा। तो इसमें क्या होता है, ब्लड पासेस विथ डिफिकल्टी, ब्लड पासेस विथ डिफिकल्टी थ्रू स्टेनोस्ड मिट्रल वाल्व, स्टेनोस हम ऐसे लिखते हैं कि आप लोग जाके एग्जाम में लिख पाए, वरना हमको समझा के निकल जाए कोई बात नहीं। स्टेनोस्ड मिट्रल वाल्व, स्टेनोस्ड मिट्रल वाल्व फ्रॉम लेफ्ट एट्रियम इनटू लेफ्ट वेंट्रिकल, ठीक है। अब जब देखो भैया, जब एट्रियम का मिट्रल वाल्व क्या है, क्लोज है, मतलब कि स्टेनोस्ड है, तो भैया ज़्यादा प्रेशर से ब्लड को पंप करना पड़ेगा लेफ्ट वेंट्रिकल में जाने के लिए ना। वो प्रेशर हो जाता है लगभग 30 mmHg तक, 30 mmHg तक प्रेशर हो जाता है लेफ्ट एट्रियम में। इस कारण लेफ्ट वेंट्रिकल में जेटिंग होता है ब्लड का, और इसी कारण वाइब्रेशन होगा, वो सुनाई पड़ेगा मुर्मुर के रूप में। तो और ध्यान देना, कोई भी मुर्मुर सुनाई नहीं पड़ेगा जब तक मिडल 1/3 डायस्टोल का ना पहुंच जाए। तो ये ध्यान रखना, पीछे ही था, तो ये ध्यान देना, जब तक कि मिडल 1/3 ना पहुंच जाए कोई मुर्मुर सुनाई नहीं पड़ेगा। मिडल 1/3 ऑफ डायस्टोल
ये सब मिडल थर्ड ऑफ द डायस्टोल पे होगा। जब मिडल थर्ड ऑफ डायस्टोल होगा वेंट्रिकल का तभी सुनाई पड़ेगा, वरना नहीं सुनाई पड़ेगा मुरमुर। तो ये मुरमुर के बारे में बात हो गया। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों को अपने शेयर कीजिए। भैया बहुत ही मेहनत करना पड़ता है, गर्मी से पसीना पसीना हो जाता हूँ यार, लाइक कर दो। धन्यवाद।